वीडियो में आप जिस मशीन को देख रहे हैं ये एक बिग मशीन जो प्रयागराज के गंगा घाट के किनारे इस समय घाट बनाने का काम कर रहे हैं। आप इस मशीन की ताकत को महसूस कीजिए, किस प्रकार से यह बालू के बड़े बड़े ढेर को खोदकर दूसरे साइड रख रही है। इस बड़ी मशीन की ताकत को देखकर आप आनंद लीजिए और उसे महसूस कीजिए।